निकलने वाले हैं सारे लड़के। कम ऑन मोटे, कम ऑन, लेट्स डू इट। तू कर सकता है मोटी। आजा सर, आजा सर। और सर भूख लगाई क्या? भूख लग नाच नाच। बिलक पानी है, कमरा है भाई, कमरिया। क्या खा रहा भाई? इडली सांभर है, सही है भाई। नाश्ता मिल रहा है, नाश्ता चल रहा है, बारिश के साथ चल रहा है भाई। बारिश भी आ रही है, मॉर्निंग बारिश। ट्रैक स्टार्ट हो। क्या पी रहा भाई? ब्लैक टी, लेमन टी पी रहा भाई। एनर्जी ड्रिंक है क्या? ओह माय गॉड। नाश्ता चल रहा भाई, सुबह ये नाश्ता मिला है मॉर्निंग टाइम। बारिश भी हो रही है भाई। नेपाल से आए भाई नेपाल नेपाल से आए हैं। चलो नाश्ता करते हैं, उसके बाद मिलते हैं ट्रैक पे। बड़ा फैन है भाई, बिग फैन है। नेपाल से मिलने आए सब्सक्राइबर। मेरा नाम बता, आईडी का नाम बता। ब्लॉगर गौरव। नाम अरे आगे देना पे उसके वीडियो, ये सारे वीडियो डाल देना है ग्रुप में। नहीं डालेंगे इसलिए थोड़ा निकलने वाले हैं सारे लड़के। जल भारत माता के जय, भारत माता के जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय श्री राम। भाई आधार कार्ड चेकिंग होगी भाई, सबकी होगी चेकिंग भाई। बड़ा टाइम लग रहा है यार, बहुत मुश्किल से चेक हुआ, बैग सब चेक हुआ है। तेजस भाई खड़े हैं यहाँ पर। कॉल पर अरे डंडा नहीं लेना क्या? होगी चेकिंग सबकी? चलो भाई चलते हैं, ट्रैकिंग शुरू करते हैं फिर हैं, ट्रैकिंग शुरू करते हैं। देखिए यहाँ के नज़ारे, बारिश हो रही बहुत ज़्यादा। उधर मत जा, फिर वो आए नहीं देंगे। चेकिंग हो गई है ना सर? हाँ चेकिंग होगी और भी नहीं भाई, भाई चेकिंग हो चुकी है और हम लोग निकलने वाले हैं ट्रैकिंग की तरफ। और आज पूरे दिन ट्रैकिंग होगी हमारी, लौट के भी आना है अभी भी। चलिए चलते हैं, भीग रहा हूँ भाई सर। सर कितना किलोमीटर चल चुके हो? हाँ गिना नहीं क्या? तो भाई रास्ते चल लगे हम लोग 3 किलोमीटर चल चुके हैं, अभी 4 किलोमीटर और चलना है। देखिए हमारा दोस्त आ रहा पीछे। कितना चल चुका भाई, थक गया क्या तू? 4 किलोमीटर ऑलरेडी 4 किलोमीटर कंप्लीट हो चुके हैं। थका तो नहीं है? चलो जंगलों के बीच से जा रहे हैं भाई। जंगल, कैमरे में कुछ दिख नहीं रहा है। कैमरा अंधेरा छा गया, नहीं चल रहा, कुछ तो चल रहा है भाई। जंगलों के बीच से जा रहे हैं और हम देख के गिर मत पड़ी हो बैग लेके। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखिए फुब्बारे कहीं से भी आ रहे हैं। चल भाई चल। तो भाई फिर से आ गया हमारा एक फॉल और यहाँ पर रास्ता लगा हुआ है। मोटे पीछे देख, ओए मोटे पीछे देख। तो भाई ये सारे लोग तैयार हो जाने के लिए लगा देंगे पम। चलो भाई देखिए ये नज़ारा, देखिए यहाँ का नज़ारा बहुत तगड़ा है। और हमारे दोस्त सब आने वाले हैं, सारे जाने वाले हैं यहाँ पर। ट्रैकिंग पूरा जोश में है, लौंडे पार करने के लिए रास्तों को और आगे बढ़ रहे हैं ट्रैक पे। आजा लौंडो सारे, आ जाओ, कम ऑन मोटे, कम ऑन, लेट्स डू इट। तू कर सकता है मोटी। आ जाओ सर, आजा साहिल, देख के बड़ी गड्ढा है वहाँ, गड्ढा है साहिल, गड्ढा है भाई। ट्रैक तो भाई कंप्लीट हो रहा है। इधर आओ। तो हम लोगों ने सक्सेसफुली पार कर
कर लिया है भाई, हम लोगों ने सक्सेसफुली। नहीं साहिल हमारे नहीं कर पाए, साहिल नहीं है हमारे इसमें, साहिल नहीं है क्या? नहीं साहिल नहीं है भाई, सक्सेसफुल हमने कर लिया है ना। तो भाई चढ़ाई भाई क्या है अबे सीधी चढ़ाई है, ये तो सीधी चढ़ाई है भाई, सीधी आगे। अच्छा साथ छोड़ दिया तुमने अपने दोस्त का, साथ नहीं छोड़ना, सब लोग आ गए, हाथ नहीं छोड़ना। आ जाओ चलो, तंगड़ा चढ़ाई है भाई। अबे उधर से जाना था, जहाँ पत्थर है ना वहाँ से चलो। तू मत पकड़ लिए मुझे कहीं, मेरे को ले जाए साथ में। चल हाथ पकड़ ले। बोलो भाई, गच्चर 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 गच्चर। चलते रहो भाई, चलते रहो, चढ़ाई एकदम। बनता है तब नहीं बना, नहीं बोलते यार। ठीक है बनाएंगे भाई। बहुत ऊपर चढ़ाई है भाई, हम लोग चढ़ रहे हैं आगे में। देखिए नज़ारे, यहाँ तक चढ़ाए अभी और भी चढ़ना आगे। देखिए को हेल्प करने के लिए तो 2-3 लड़के रहते। देखिए साला हमें नहीं खींच, यहाँ से चढ़ के आए मिलो, इसको कुछ थोड़ा वो चढ़ाई हमने चढ़ी अभी। चलो फोटो निकाल रहे हैं भाई सारे, देखिए यहाँ के नज़ारे। निकालना भी सीधा वीडियो निकालना, देखिए भाई पूरा आया कि इधर से निकाला ऐसा ऐसा। आ गए हैं और ऊपर पहुँच गए। आजा आजा गौरव, आजा भाई, थकना नहीं है गौरव, थकना नहीं है, अभी और चढ़ाई है ऊपर। बारिश आ गई भाई से, बारिश बारिश। अबे वो ऊपर जाएंगे ना, जाना ऊपर तो चलो ना, तो ऊपर आजा जल्दी सब लोग। सारे लोग चढ़ रहे हैं भाई, देखिए वादियाँ। भाई चढ़ाई हार्ड हो गई, देखिए चढ़ाई यहाँ से चढ़ रहे लोग, वादियाँ आ गई। देखिए वो जा रहे सारे, बहुत चढ़ाई हुई पीछे मेरे, देखिए अभी 2 किलोमीटर चढ़ाई है। आजा बस आ रहा के मोटा, कितनी चढ़ाई बची है भाई? अबाउट 2 किलोमीटर लेफ्ट। 2 किलोमीटर चढ़ाई बची हुई है, पूरा बारिश हो रहा है बहुत तेज। अब 2 किलोमीटर, हमारे मोटे भाई पीछे रह गए। फॉग आ गया, फॉग आ, मेरा मोटा खो गया, फॉग में अच्छी नहीं आती, गायब हो गए, अरे सब गायब हो गया। माय गॉड, हमें ऊपर जाना है नज़ारा देखने। पहुँच गए भाई, पहुँच गए फाइनली गाइस। अरे बारिश भी आ गई। रीच द लोकेशन, पहुँच गए। ट्रैकिंग पावर, व्यूज आ गया भाई। क्लियर हो रहा है। और वो सर भूख लगाई क्या? भूख लग, ये भाई खाना फैल गया भाई तेरा। छोड़ दे, नुकसान हो गया। भाई हमारा साहिल भाई भूखा जाएगा लग रहा हो। भाई खाना खा लो भाई। व्यूज व्यूज है क्या? ले ले ले, व्हाट द व्यूज। ट्रैकिंग व्यूज भाई, आ गए हम स्थान पे जाना था। साला केक पन्ना था मनु को काम ना पे चांगली ना आले।
हो गई चढ़ाई, उतराई हो रही भाई अब। अरे आ गया क्या? अरे चल चल आजा भाई, चल उतर ले भाई नीचे। चलो भाई नीचे उतर रहे सारे लौंडे। समय समाप्त हुआ, ब्लॉग एंड होने वाला है। देखिए नज़ारे। सेवन 30 भाई बॉन फायर चल रहा है क्या? इंग्लिश ब्रो, इंग्लिश कैन नॉट अंडरस्टैंड व्हाट यू डू। इंग्लिश सब अंग्रेज हैं। इंग्लिश Like by 7:30, like get your bags ready. Like don't carry too much. Like just carry one like 1 liter water. क्या क्या भाई? ओके ओके बन खम्मा। Like by 7:30, everything will be ready. Have breakfast. 7:30 Take your lunch box. Leave. 3 hours. Like to reach peak. Then there you can spend around like 45 minutes. अरे कुछ नहीं, मतलब 2 घंटा चलने के बाद खाली whatever you want But we have to be here by 2. Then only we can get freshen up, have some snack, and then we'll be here. अब सेट हो जाएगा। गाइस तो चल रहा है बॉन फायर। क्या चल रहा है नो सर? So like everyone be ready by 7:30. ओके भाई ओके, कोई इशू नहीं। भाई 7:30 में जगाने आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं। अरे तो अपनी तो निकाल लूं। अपनी क्या नहीं कर रहे? I can't do it. सामान सीख लियो। नो सेकंड अगर सीखोगे तो बेरोजगार हो जाएंगे। क्या बोल रहा साहिल? इसको बोल रहा है उधर देख के ले गया शेकेट पुष्पावती। कौन सी बात हंस रहा है वो तो बता दे मुझे। कोई भी सब हंसना है, बस देखना है। बस हंसना। गलती ये सत कर ले तुझसे शादी, फिर सुनू तेरी दूर दर्शन। गलती से नहीं होता ये पाप, बचो तुम्हारे पाप का। गलती ये पीछे छुपा कर रखा। फायर वुड फायर भाई, जला दी। शेर सीता ही क्या है क्या? अबे ये कौन से गाने पे नच रहा तू? पंजाबी नच रहा है भोजपुरी पे। अंग्रेजी पीड़ते पीछे रहा भाई, पीछे रहा। घूम जा, नाच नाच। पीछे क्या? घुमाओ घुमाओ।
और आग में स्वाहा मत हो जाइयो। चुम्मे की बात है, चुम्मे की रात है, चुम्मे की बात है। अल्लाह बचाए मुझे तेरे मार से। बिजली भी गिरवानी है, भी लगवानी है। और खिलाओ इधर। कमरा है भाई, कमरिया। आराम से बैठ के गुपचुप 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 गुपचुप। सोया ना बहनोई, बहनोई सो गई। राणा जी माफ करना, गलती मारे। जाए जाए जय जय, एक बार जो चाहे जवानी पे ना आए, जवानी पे ना आए। ओ बाकी है बेकार दिन। संदेश से आते हैं, जो चिट्ठी आती है। कहाँ तुम्हारे आओगे, घर कब आओगे। आते हैं सुबह शाम। चैन मैन सब उजड़ा। घूम जा घूम जा, जा जा जा, जा पूरा जा। मतलब डॉक्टर का काम है उसको गेस करके किलर कौन है या फिर जो मार गया, मतलब जिसको मारा गया उसको बचाना। और डिटेक्टिव का काम है मतलब किलर को पकड़ना। ठीक है,
अब अगर सारे फेल हो गए तो विलेजर्स का काम है, विलेजर्स सबको शक करेगा कि ए भाई तुम हो सकते हैं, तुम हो सकते हैं, तुम हो सकते हैं, आपस में डिस्कस करके किसी को वोट आउट करना। समझा भाई सबको। मेरे पास भी एक गेम है, पाजा पाजा किसने पाजा। अबे रुक जा, समझने दे। किलर है 2 है, डिटेक्टिव और डॉक्टर है 3, ठीक है। जिसको भी टैप किया मैं और ऐसा उंगली दिखाया तो उसको समझ जाना चाहिए उसका रोल क्या है, और किसी को टैप नहीं किया तो वो विलेजर्स है। और सिटी गोज टू स्लीप, जब बोलूँगा सिटी गोज टू स्लीप सबको ऐसे झुकते रहना है। झुकते रहना है, वो नाम जिसका बोलेगा वो आंखें खोलेगा बस, बराबर है। हाँ भाई ठीक अपन है, ऐसे झुकते रहना है, चीटिंग नहीं करना है। पहले रोल और एक राउंड के बाद रिफ्रेश होता है क्या? हाँ रिफ्रेश होता है, एक वोट आउट होता है, ठीक है। फिर नया डिटेक्टिव अपॉइंट होता है। हाँ नहीं, नया डिटेक्टिव नहीं अपॉइंट होता है। अगर डिटेक्टिव मारा गया तो मारा गया, खत्म। डॉक्टर सेव कर सकता है, जो कोई भी मरेगा उसको सेव कर सकता है डॉक्टर। गेम का नाम माफिया है। ये अंगार पकड़ लो, जला डालो मेरे को। हाँ, बता रहा ना।